अस्सलाम वालेकुम। आज मैं ओरियो बिस्किट का केक बनाने जा रही हूँ। ये मैंने 20 ओरियो बिस्किट लिए हैं। ये चॉकलेट फ्लेवर के, आप चाहे तो दूसरे कोई भी फ्लेवर का ले सकते हैं। ये 2 चम्मच शक्कर, ये 1 कप दूध और 1 चम्मच बेकिंग पाउडर। सबसे पहले हम बिस्किट तोड़ के मिक्सर में डालेंगे सारे, और इसको पहले पीस कर लेंगे। इसके बाद दूध और शक्कर ऐड करेंगे। ये देखिए, ये अभी मिक्सर में पीस चुका है। ये इस तरह से इतना बारीक पीसना है। अब इसके अंदर हम 2 चम्मच शक्कर डालेंगे। एक कप दूध डालेंगे। अब 1 चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसको मिक्सर में फिर से पीस कर लेंगे। अब ये हमारा केक का बैटर तैयार हो चुका है। एक केक के सिलिकॉन के मोल्ड्स है, इसमें अब हम ये बैटर थोड़ा थोड़ा डालेंगे। अब हम इसको माइक्रोवेव में 5 से 7 मिनट के लिए हाई पे रखेंगे। ये देखिए, अब हमारे ओरियो केक बनके तैयार हो चुके हैं। ये देखो कितने सॉफ्ट बने हैं। मैंने छोटे कप में बनाए हैं। आपको अगर चाहिए तो बड़े बर्तन में बना सकते हैं। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।